लोग चाहे जितने भी खराब हों, लोग चाहे जितने भी खराब हों, वह नॉर्मल कंडीशन में, नॉर्मल सिचुएशन में आपके साथ कभी भी मिसबिहेव नहीं करेंगे। तो नॉर्मल सिचुएशन में, नॉर्मल कंडीशन में किसी आदमी की पहचान आप नहीं कर सकते हैं। तो किसी को अगर पहचानना है कि इनका बिहेवियर कैसा है, ये किस टाइप के पर्सन है, तो फिर उन्हें पहचानिए, उन्हें गुस्से की हालत में, क्योंकि किसी भी इंसान की पहचान गुस्से की हालत में होती है कि वह इंसान कैसा है।